यहाँ पर पानी में निकलती हो, बहुत पानी यहाँ पर भरा हुआ है। देखिए पानी में निकलती हो और हमारा यहाँ पर घेर आ चुका है। यहाँ पर बहुत पानी भरा हुआ है। आते वहाँ तक देखना। देखिए गाइस यहाँ पर बारिश बारिश होती हुई देखना। देखिए अपन छत पर आ चुके हैं। यहाँ पर हमारा बुआर घेर वो दिख रहा है सामने। हम वहाँ भी जाएंगे अभी। चलो चलते हैं, जरूर चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। आ चुके हम अपने घेर पर। चलिए चलते हैं। यहाँ पर ये घुइया है और पर हमारी मूंगफली भी आ चुकी हैं। और ये हमारा खेत है। यहाँ पर हम वहाँ पहले खेलते थे। हम यहाँ पर ये जुत चुका है और यहाँ पर पानी भर चुका है पूरा खेत।